ओके, सो वेलकम एंटरटेनमेंट फ्यूजन व्यूअर अगेन। और आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं ये डाटा केबल जो बोट कंपनी की तरफ से है। एक्चुअली मेरा डाटा केबल ख़राब हो गया था, ख़राब इन द सेंस कि ब्रेक भी हो गया था कॉर्नर साइड से। तो आई थॉट एक मैं बाय कर लूँ। और मैंने थोड़ा सा रिसर्च किया और मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा, मतलब यू नो चीप एंड बेस्ट सही लगा। और मैंने सोचा चलो इसके साथ इसको डाटा केबल को आपके साथ भी साझा कर लें। तो बेसिकली ये बोट कंपनी की है और जिसका टैगलाइन प्लग इन टू निर्वाणा। और ये बोट की रगेट V3 मैंने डाटा केबल लिया है, जिसकी प्राइस मुझे कुछ अमेज़न पे 285 मिली थी। तो वो पता नहीं, आप जब अमेज़न पे जाओगे तो आप वेरी कर सकता है, कभी 299 पे 296 पे वो मिलता है, तो चेंज हो सकता है। सो बेसिकली ये कंपनी कुछ क्लेम करती है कि ये 2 इयर्स की वारंटी के साथ भी आती है और क्लेम करती है कि ये काफ़ी अच्छा है, ड्यूरेबल है। और इसके जो स्किन्स हैं 10,000 प्लस बेंड लाइफ स्पैन है, अच्छा स्ट्रेच और स्ट्रेस रेसिस्टेंस भी है, तो अच्छा रहेगा। और इसमें 2.4 एम्पियर रैपिड चार्ज जो फास्ट डाटा ट्रांसमिशन में हेल्प करेगा। जो भी आप डाटा अगर कंप्यूटर से या सिस्टम से लगाते हो तो डाटा भी अच्छा ट्रांसफ़र होगा। सो वो मैं अभी चेक करके इसी में बता देता हूँ आपको कि मुझे कैसा लग रहा है। सो इसको निकालते हैं और देखते हैं इसके अंदर किस तरह से है। अरे वाह, मैंने ब्लैक कलर का मंगाया है, तो इसको ओपन करके निकालता हूँ। इसको साइड करते हैं और देखते हैं। ओके, सो सही लग रहा है, मतलब सच में रॉकेट टाइप का लग रहा है। मुझे तो ऐसा लगा जैसे कि ऊपर से कोई एल्युमिनियम तार या कोई इस तरह की तार करके पतला तार लपेट दिया हो। नॉट बैड, ठीक लग रहा है, अच्छा ही लग रहा है इसमें तो। वेल, एक बार मैं चेक करता हूँ और चार्जिंग करता हूँ 5 मिनट के लिए और मैं बताता हूँ कि ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है नहीं, या डाटा या ट्रांसफ़र कैसा है, इसका सिंक कैसा होता है। सो एक बार चेक कर लूँ मैं, तो फिर मैं आता हूँ। ओके, सो मैंने इसको चेक किया तो ये सही है, अच्छा है, वाकई अच्छा है, फास्ट डाटा चार्जिंग को सपोर्ट करता है। और इसके साथ मेरे पास ये भी आया था, जो वही है जो 2 इयर्स की गारंटी और वारंटी जो आती है उसके लिए ये है, जिसमें सारे इसके इंफॉर्मेशन डिटेल्स लिखे हुए हैं कि कहाँ से आपको क्लेम करना है, जो भी है। तो ये तो ऐसे भी ऑनलाइन आपको मिल जाएगा और ये कोई रखने की, संभाल के रखने की कोई ज़रूरत है नहीं ऐसे भी। ये बेसिकली मुझे काफ़ी ये मैंने जैसा बताया कि मैंने इसको यूज़ किया अभी, अच्छा ही लगा। फास्ट चार्जिंग में भी सपोर्ट कर रहा है और डाटा भी सिंक अच्छा से हो रहा है। तो आप इसको एक बार अपने बारे में सोच सकते हो, ले सकते हो अगर लेना चाहो तो, अच्छा रहेगा। बाकी मैं इसको खुद यूज़ करता हूँ, हो सकता है मैं 2-3 महीने के बाद भी एक छोटा सा वीडियो बनाऊँ इसके बारे में कि ये आप कैसा चल रहा है। फ़िलहाल के लिए थैंक यू सो मच।